सब्सक्राइब कीजिए टेक गुरु चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आज इस लैपटॉप में हमारा कीबोर्ड का हालत आप देख ही रहे होंगे। बटन दबाने पे ये किस तरह कीबोर्ड अंदर जा रहा है और इसे हम बनाने वाले हैं। इसे मैंने पहले ही खोल रखा था। अब ये देखिए कीबोर्ड की हालत क्या है, ये यहाँ से उखड़ा हुआ है। चलिए मैं इसकी रिपेयरिंग शुरू करता हूँ, मतलब कोशिश करते हैं। हम लोग तो रिपेयरिंग करने वाले मिस्त्री है नहीं, बट लेट्स हैव अ ट्राई। चलिए हम लोग इसे बनाने की कोशिश करते हैं। अभी स्विच बोर्ड ऑन करते हैं। ये हमारा एक छोटा सा बल्ब जल गया, इसके लिए हमें फाइबर चाहिए। प्लास्टिक की कमी नहीं है हमारे पास दोस्तों। आपको रिपेयरिंग के लिए इसका कोई एक बटन उखाड़ लेना है। ये है हमारा मेन रिपेयरिंग टूल। तो अब ट्राई करते हैं, देखते हैं क्या इसे हम 100% बना पाने की कोशिश करते हैं। यहाँ लगे हुए टेप वगैरह को हटा देता हूँ। हमें ये आपको मैं नज़दीक से दिखा दूँ। ये जो आप छेद देख रहे हैं, ये सब इनको यूँ कीबोर्ड से भरना है। अच्छे से गला के प्लास्टिक को मेल्ट कर लेंगे, जब मेल्टिंग तक जाने देंगे। $2,000 years later. देखिए यहाँ अब हमने यहाँ पर तो रिपेयरिंग कर दी है कुछ हद तक। जैसे कि इन जॉइंट्स को आप देख रहे हैं, हमें जॉइंट करने के लिए प्लास्टिक से मैंने इनको जॉइंट कर दिया है। अच्छी तो नहीं है, काम चल जाएगी। अब इसे फाइनल फिट करके देखते हैं, उसके बाद आपको फाइनल रिव्यू देते हैं। अब देख रहे हैं मैं, अब तो ये कीबोर्ड देखिए लग चुका, लगा दिया मैंने। अब ये बटन अंदर की ओर पूरी तरह से नहीं धस रहे और नॉर्मली प्रेस हो रहे हैं। अब इसे ऑन करके देखते हैं। महिला पोपट हो गया। अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा। बहुत दिनों से ये रखे होने की वजह से काम नहीं कर रही, तो हम अपना डीसी सप्लाई ऑन किया करेंगे। अभी सारे मोती बिखर जाते हैं। ये मैंने कनेक्शन दिया, वोल्टेज इन, पावर ऑन। देखिए अभी ये तो बहुत बड़ा पोपट हो गया, इसकी तो स्क्रीन ही ख़राब निकली।